હવામાન વિભાગે ગરમી સાથે ફરી કમોસમી વરસાદની આગાહી કરી છે હવામાન વિભાગના જણાવ્યા પ્રમાણે આવનારા દિવસમાં ગુજરાતમાં ગાજવીજ અને ભારે પવન સાથે વરસાદની આગાહી કરાઈ છે ઉત્તર પૂર્વીય સાયક્લોનીક અને દક્ષિણી રાજસ્થાનમાં સિસ્ટમ ડેવલપ થવાને કારણે વાતાવરણમાં પરિવર્તન આવશે જેને લઈને આવનાર એક સપ્તાહમાં સમગ્ર રાજ્યમાં તાપમાનમાં ઘટાડો થશે બીજી બાજુ આવનારા દિવસ રાજ્યના મોટાભાગના વિસ્તારોમાં ભારે પવન સાથે વરસાદ પડશે જેથી એક સપ્તાહ સુધી લોકોને ગરમીમાંથી રાહત મળશે અમદાવાદ અને ગાંધીનગર સહિત ઉત્તર ગુજરાત મધ્ય ગુજરાત અને કચ્છમાં પણ વરસાદની આગાહી કરાઇ ઉત્તર ગુજરાતના અરવલ્લી સાબરકાંઠા બનાસકાંઠા અને મધ્ય ગુજરાતમાં ખેડા પંચમહાલ દાહોદ અને મહીસાગરમાં હળવો વરસાદ રહેશે સૌરાષ્ટ્ર કચ્છમાં અમરેલી ભાવનગર દીવ અને ગીર સોમનાથમાં પણ હળવા વરસાદની આગાહી કરવામાં આવી છે આવનાર ત્રણ દિવસોમાં સુરેન્દ્રનગર અને રાજકોટમાં પણ સામાન્ય વરસાદની આગાહી કરાઈ છે મહત્વનું છે કે છેલ્લા ચોવીસ કલાકમાં અમદાવાદ રાજ્યમાં સૌથી વધુ ગરમી પડી તેવામાં આવનારા ચોવીસ કલાકમાં અમદાવાદને ગરમીમાંથી આંશિક રાહત મળે તેવી શક્યતા છે તો આવનારા ચોવીસ કલાકમાં દક્ષિણ ગુજરાતના બધા જિલ્લાઓમાં हलवो बरसात रह आगाही कराई आने वाले दिनों के लिए जो प्रकाश दिया गया गुजरात स्टेट के लिए वो है डेवन से लेकर डे थ्री तक गुजरात रीजन और सौराष्ट्र रीजन आज के आइसोलेटेड प्लेसेस पे लाइट रेन होने का पूर्वानुमान दिया गया है और देवन में जो गुजरात रीजन और सौराष्ट्र रीजन के डिस्ट्रिक्ट जहां पे लाइट रेन और साथ में संडे भी होंगे वो डिस्ट्रिक्ट है अरावली महसागर दाहोद डांग वलसाड़ दादरा नगर हवेली और सौराष्ट्र रीजन के जो डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे लाइट रेन और साथ में थंडे स्टॉक होंगे वो है राजकोट और सुरेंद्रनगर और डेटो की बात करेंगे जहाँ पे लाइट रेन और साथ में थंडे स्टॉक होंगे आइसोलेटेड प्लेसेस पे वो डिस्ट्रिक्ट है सूरत भरूच आनंद अहमदाबाद सुरेंद्रनगर बोटा भावनगर अमरेली राजकोट और गीर सोमनाथ और डे थ्री की बात करेंगे जहाँ पे आइसोलेटेड प्लेसेस पे लाइट रेड होने का पूर्वानुमान दिया गया है वो है बनासकंठा और सौराष्ट्रीय कागना और डे फोर में आइसोलेटेड प्लेसेस पे बनासकंठा में लाइट रेड होने का पूर्वानुमान दिया गया और आज जो आइसोलेटेड प्लेसेस पे रेन साथ में थंडेड फार्म होंगे वो होंगे एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना हुआ है नॉर्थ वेस्ट मध्य प्रदेश के ऊपर जिसके जिसके कारण आइसोलेटेड प्लेसेस पे गुजरात और सौराष्ट्र रीजन के इन जिलों में बारिश होगी और मैक्सिमम टेम्परेचर की बात करेंगे तो मैक्सिमम टेम्परेचर आने वाले दो दिनों में नो लार्ज में रहेगा उसके बाद दो से तीन डिग्री सेल्सियस में आ, दो से तीन डिग्री सेल्सियस का ग्रेजुअल राइज और डिस्कम्फोर्ट कंडीशन की बात करेंगे तो आने वाले पांच दिनों के लिए डिस्कम्फोर्ट कंडीशन सौराष्ट्र रीजन में बनी रहेगी और अहमदाबाद और गांधीनगर का मैक्सिमम टेम्परेचर रियलाइज की बात करेंगे तो अहमदाबाद का फोर्टी वन पॉइंट सेवन डिग्री सेल्सियस मैक्सिम टेम्परेचर रियलाइज हुआ और गांधीनगर का फोर्टी वन और आज के लिए गौरखास्ट की बात करेंगे अहमदाबाद और गांधीनगर के मैक्सिमम टेम्परेचर का तो फोर्टी थ्री अहमदाबाद एंदा, के लिए दिया गया है और फोर्टी टू गांधीनगर के लिए मैक्सिम टेम्परेचर का पूर्वानुमान दिया गया है और ओवरऑल गुजरात स्टेट की बात करेंगे तो जहाँ पे सबसे ज्यादा मैक्सिमम टेम्परेचर रियलाइज हुआ है वो फोर्टी डिग्री सेल्सियस सुरेंद्र नगर और फोर्टी डिग्री सेल्सियस अहमदाबाद किया जाएगा सर जो पूरे गुजरात स्टेट की बात करेंगे तो जो गिल्ड की स्पीड होगी वो पांच से दस किलोमीटर बराबर के बीच में धन्यवाद अहमदाबाद और गांधीनगर में क्या रहेगा बारिश को लेकर अहमदाबाद के लिए जो रेन बारिश का प्रवान मान दिया गया है वो कल के लिए है लाइट रेन, आइसोलेटेड प्लेसेस पे साथ में थंडर स्टॉप होगा आने वाले दो दिन की बात करेंगे तो मैक्सिमम टेम्परेचर नो लार्ज चेंजिंग में रहेगा लेकिन जो उसकी टेंडेंसी होगी वो राइज टेंडेंसी होगी और दो दिन के बाद जो टेम्परेचर होगा वो दो से तीन डिग्री सेल्सियस का ग्रेजुअल राइज है गुजरात तो स्टेट की